यह साज मैं आपके लिए वीडियो लेक्षाहाई हूँ समूर्में हम घर में stylish कैसे दीखै कervis क्योंकि आज का lockdown भाहर ंजना है सब लोग घर में हैं बहर तो कहीं आ जा नहीं सकते हैं अब घर में तो हम सभाष सकते हैं तो घर में अब समूर्में हम कौन-कौन सी ड्रेस केरी कर सकते हैं तो इसी को मत दे नज़ा रखते हुए मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लाई हूँ कि हम समर में कैसी ड्रेस केरी कर सकते हैं समर के कपड़े होते हैं उनको ही हम अदला बदली करके कैसे पहन सकते हैं, कैसे कर सकते हैं तो आज इसी चीज के लिए इस वीडियो में आज आप लोगों के साथ शेयर करने आई हूँ, वह छोटे से टिप्स हैं, छोटी सी वीडियो है, आप फुल वाच करिएगा मैं अमुद्विंदर साल, आप सबका अपनी वीडियो चनलर पर स्वागत करती हूँ, कैसे हैं आप लोगों, उमीद करती हूँ, आप लोगों भी अच्छे होंगे, अच्छे क्या बहुत अच्छे होंगे, और हमेशा अच्छे ही रहेंगे, यही दुआ है मेरी और चलिए वड़ते हैं वीडियो की तरफ, जो मेरी चैनल पर नहीं आए हैं, प्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करें, मैं अपने चैनल पर नहीं सारी ऐसे वीडियो बगरा डालती रहती हूँ, और हाँ फ्रेंड्स, पास में जो बेले उसे तो जुरूर प्रेस कर दीज रहते हैं, तो कुर्ती तो आल टाइम इंडियन्स, लोगों की फेवरेट रही है, तो आप ऐसे भी कुई भी कुर्ती फॉक्स टाइल में उसे आप छोटी पैंड के साथ, यहां प्लास्डो के साथ, यहां फिर आप पैंड के साथ जो पैंड बनती है, सूट वाली उसके तो मैंने कुर्ती के साथ यहां प्लासो किया है तो प्लासो तो कमफटेबल रहता है समर के लिए और वैसे भी एक आपको नया लुक देता है एकदम आपको चेंज कर देता है तो ऐसी एकदम ड्रेस जो होतीं इंडियन भी लुक हो जाती है और आपको stylish look भी देती है तो friends आप ऐसे भी carry कर सकते हैं पजामा के साथ ऐसे top बहुत अच्छे लगते हैं तो all time ये मेरी favorite dresses रही है friends और अगर आप sculpt वगरा पहनते हैं तो ये भी आप try कर सकते हैं और ऐसी short dress भी अच्छी लगती है summer में आप घर में भी try कर सकते हैं और ऐसा funky look तो बहुत ही अच्छा लगता है आप कोई भी shirt को उपर से आप बांदिये और skirt नीचे से बहुत अच्छी लगती है तो ये छोटी-छोटी इसी मैने dress हैं जो मैने आपको बताई हैं चोटी से मतलब और ऐसे पजामे तो आपको friends आपके wardrobe में हमेशा होने ही चाहिए आप किसी के साथ भी ने carry कर सकते हैं हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में take care, bye bye everyone